तेज जी, आपके लिए बहुत ही प्यारा शायरी जरा ध्यान से सुनिएगा ना, क्योंकि मैंने इस शायरी को सिर्फ आपके लिए बनाया है जी। और अगर शायरी का एक भी लाइन अगर आपको अच्छा लगेगा हितेश जी, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। और अगर किसी को अपने नाम से वीडियो बनवाना होगा तो प्लीज़ हमारे वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। अपनी कलम से दिल तक की बातें करते हो हितेश जी, कि अपने कलम से दिल तक की बातें करते हो, सीधे सीधे कह क्यों नहीं देते कि हमसे प्यार करते हो, सीधे सीधे कहते क्यों नहीं कि हमसे प्यार करते हो। आई लव यू हितेश जी।